अच्छा व्यूअर्स, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में एक ऑटो वॉशिंग मशीन का रिव्यू दे रहा हूँ जो इस टाइम पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा सेल हुई है। वो पाकिस्तान की नंबर 1 कंपनी है, वो हायर का जो मॉडल है वो है 8.5 kg का। मॉडल नंबर है उसका 85,826, 8.5 kg है। मार्केट प्राइस 65,000 है। अगर आप अपने घर के लिए एक ऑटो वॉशिंग मशीन लेना चाहते हैं तो मेरा आपको मशवरा है कि आप हायर की जो 85,826 है, 8.5 kg की आएगी, वो आप ले सकते हैं। बहुत अच्छी वॉशिंग मशीन है। वो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी तमाम वीडियो को आपके तक देखा करें, लाइक और सब्सक्राइब किया करें, ठीक है। मैं आपकी अपनी वीडियो में आपको तमाम वीडियो में इलेक्ट्रॉनिक्स के हवाले से अच्छी मालूमात देता हूँ और देता रहूँगा इंशाअल्लाह। आप मेरा हौसला अफजाई करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, आपकी मेहरबानी। आपका होस्ट गुलाम शबीर। व्यूअर्स, ये है हायर का मॉडल, फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है हायर की। मॉडल नंबर है 8.5 kg है, 85,826, ठीक है। ये मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई हैं, ये उस्मान साहब हैं, ये अहमद साहब हैं, ये सलीम साहब हैं, ये हमारे भाई काशान साहब हैं, रजाक भाई। ये मॉडल है सर, बेहतरीन चीज़ है। मुल्तान ब्रांच का सबसे मेन लीडर 1 टच फुली ऑटोमेटिक है, 8.5 kg में।